सत श्री अकाल दोस्तों, वेलकम टू गुरु नानक केयर्स। आप सबका बहुत स्वागत है। आज बहुत महत्वपूर्ण एक टॉपिक लेंगे दोस्तों, जिस पे चर्चा चलेगी, दैट इज़ स्नोरिंग, खर्राटे। अक्सर देखा गया तकरीबन हर घर में द बेड पार्टनर्स गेट वेरी ऑफेंडेड, दे गेट वेरी डिस्टर्ब्ड जब साथ में लेटा बंदा ज़ोर ज़ोर से खर्राटे ले रहा है। दिक्कतें बहुत बढ़ती हैं दोस्तों। इट इज़ नॉट ओनली फॉर द पार्टनर बट उनके खुद के लिए भी इट कैन बी वेरी रिस्की एट टाइम्स। खर्राटे क्यों होते हैं, स्नोरिंग का कारण देखेंगे, विल सी लुक इनटू द कॉजेज, उसको कैसे मैनेज करें घर में। और बहुत ही महत्वपूर्ण होम्योपैथिक दवा जो रामबाण दवा का काम करेगी। जस्ट अ सिंगल मेडिसिन, सिंगल डोज कैन डू वंडर्स। तो आइए बात करते हैं स्नोरिंग की, खर्राटे। दोस्तों स्नोरिंग बेसिकली इट्स अ लाउड या नॉइजी ब्रीदिंग वाइल स्लीपिंग। जब हम सो रहे हैं ना तो सांस लेते समय आवाज़ आती है, बहुत ही होर्स या हार्श किस्म की आवाज़ आती है। क्यों आती है? बिकॉज दे कैन बी सम काइंड ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन वाइल ब्रीदिंग। जब हम सो रहे हैं ना, सांस लेते समय ना कुछ ऑब्स्ट्रक्शन हो, नेजल ऑब्स्ट्रक्शन है या थ्रोट में ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है, कोई रुकावट है जिस वजह से ना ये खर्राटे आते हैं, खर्राटों की आवाज़ आती है। द पर्सन स्नोर्स लाउडली, राइट। एक्चुअली व्हाट हैपेंस इज द ब्रीदिंग गेट्स पार्शली ऑब्स्ट्रक्टेड। रुकावट आ जाती है कुछ देर के लिए वाइल ब्रीदिंग, सांस लेते समय। ज़्यादा पुरुषों में देखा गया, इट्स मोर कॉमनली फाउंड इन मेन दैन इन वुमेन, और पर्टिकुलरली जो बहुत ओवरवेट हैं, ओबीज हैं, वज़न जिनका नॉर्मल से ज़्यादा रहता है, इन दोज केसेस। आइए कारण देख लेते हैं, द कॉजेज़, क्यों होता है खर्राटे। खर्राटे दोस्तों जैसे उम्र बढ़ती है ना तो ये समस्या और गंभीर हो सकती है। इट माइट एग्रोवेट विद इंक्रीजिंग एज, और ये ना अंडरलाइंग कारण कुछ दर्शाता है कि समथिंग सम मेडिकल प्रॉब्लम इज़ देयर इनसाइड। और ये एक सिम्टम भी हो सकता है OSA का, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। वी हैव डिटेल डिस्कशन ऑन दैट। वो एक अंडरलाइंग कॉज हो सकता है जिस वजह से खर्राटे आ रहे हैं। खैर 4 to 5 मेन कॉजेज दैट हैव ग्रुप्ड इनटू। द वेरी फर्स्ट कॉज, कारण क्या रहता है, क्यों होते हैं खर्राटे, क्यों आते हैं? द स्नोरिंग इज लाइक बिकॉज ऑफ द ब्लॉक्ड एयरवेज, वी कैन से दैट। ब्लॉक्ड एयरवेज, जो हम सांस लेने की जो रास्ता है ना, थ्रू द नोज इनटू द थ्रोट इनटू द लंग्स, वहाँ कहीं ना ब्लॉक हो जाता है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है। कुड भी जैसे टेम्परेली कह लें बिकॉज ऑफ सीजनल एलर्जी की वजह से हो सकता है, राइट। ओके, देन बिकॉज ऑफ द साइनस इन्फेक्शन, कई बार ये साइनसेस ब्लॉक्ड रहते हैं, कुड बी पॉसिबिलिटी। बिकॉज ऑफ द सेप्टम डिविएशन, ये जो दो नोस्ट्रल्स के अंदर पार्टीशन है ना, वो कई बार डिविएटेड होता है टुवर्ड्स वन साइड, दैट कुड बी वन रीज़न। और कई बार ना नाक के अंदर पॉलिप्स पाए गए हैं, मसल जैसे मांस बढ़ गया कह लें, नेजल पॉलिप्स कुड बी वन रीज़न। सो इन चारों कारणों की वजह से ना कई बार ब्रीदिंग ऑब्स्ट्रक्टेड हो जाती है, नेजल पैसेज जो है वो ऑब्स्ट्रक्टेड हो जाता है, जिस वजह से स्नोरिंग होती है। सेकेंड, अनदर कॉज कुड बी अ पुअर मसल टोन इन द थ्रोट एंड द टंग। जो हमारे जीभ और गले के अंदर के हिस्से के जो मसल्स हैं ना, कई बार उनकी टोनिंग प्रॉपर नहीं है, दे आर मोर रिलैक्सड। देखिए रिलैक्सेशन कॉन्ट्रैक्शन चलती रहती है इसमें भी, लेकिन जब ज़रूरत से ज़्यादा रिलैक्स कर जाएं तो दे कैन कोलैप्स इन द एयरवे। जहाँ से हम सांस ले रहे हैं वहाँ जाके वो कोलैप्स कर सकते हैं, उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर सकते हैं। अच्छा, एक कारण ये भी रहता है जैसे ना बल्की है, थ्रोट का जो टिश्यू है ना गले का, वो बल्की है। जैसे ना ओवरवेट है, मसल मास बहुत ज़्यादा है बंदे में, ओबेसिटी है। बच्चों में भी देखा गया, कई बार कहीं के ना बच्चों के टॉन्सिल्स एनलार्ज रहते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा हैं साइज़, एडिनॉइड्स हैं। सो दिस कैन बी अनदर रीज़न विच कैन लीड टू स्नोरिंग। अच्छा, फिर जो ना कई बार लार्ज रहता है, वो जो सॉफ्ट पैलेट जो अंदर है ना, अब देखते हैं ना थ्रोट के अंदर जैसे ऊला, तो वो अगर ज़रूरत से ज़्यादा साइज़ रहता है तो वो भी ऑब्स्ट्रक्ट कर सकता है। दे कैन ऑब्स्ट्रक्ट इन द एयर वे, तो वहाँ दिक्कत आ सकती है। इट कैन लीड टू स्नोरिंग एज वेल। कारण ये भी हो सकता है कई बार अल्कोहलिक ड्रिंक्स ज़्यादा ले रहा है बंदा, द एक्सेस यूज़ ऑफ अल्कोहल, लेट नाइट यूज़ ऑफ अल्कोहल्स कैन लीड टू दिस प्रॉब्लम्स। और ड्रग यूज़ भी हो सकता है। देयर आर सर्टन मेडिकल फॉर्मुलेशंस, कई बार एलोपैथी में ना मसल रिलैक्सेंट्स हैं फॉर एग्जांपल ले लेते हैं। अब एट टाइम्स इट कैन हैपन, वो जैसे थ्रोट के मसल्स को भी रिलैक्स कर देगा, तो दैट कैन ऑल्सो लीड टू स्नोरिंग, राइट। अच्छा, कई बार स्लीप की हमारी जो नींद है ना, नींद की पोजीशन जब सो रहे हैं, दैट पोजीशन इज़ नॉट कंफर्टेबल। व्हेन वी लाई डाउन स्ट्रेट ऑन द बेड, सीधा लेटे ना, तो कई बार वो कोलैप्स कर जाती है मसल्स, दैट कैन ऑल्सो लीड टू स्नोरिंग।
या स्लीप डेप्रीवेशन कैन ऑल्सो बी अनदर कॉज, कि वी आर डिप्राइव्ड ऑफ स्लीप, नींद प्रॉपर नहीं आ रही है, हम नींद ले नहीं रहे हैं, हम सो नहीं रहे हैं, बिकॉज ऑफ मे बी ओवरनाइट वर्क है, रात भर काम करना है। तो स्लीप डेप्रीवेशन, प्रॉपर नींद ना आना या नींद की कमी, दैट कैन ऑल्सो लीड टू स्नोरिंग, या सब खराटे उसमें। आइए दोस्तों, वी सी सर्टन वेज टू मैनेज स्नोरिंग एट आवर ओन एंड। फॉर एग्जाम्पल, अगर स्लीप का हम पोजिशन अपना सही रखें, फॉर एग्जाम्पल वी डू नॉट लाई स्ट्रेट ऑन द बेड, हम थोड़ा टिल्ट या एंगल लेके साइड पे लेके करवट लेके लेटे हैं ना, तो दैट कैन हेल्प अस फ्रॉम स्नोरिंग। वी शुड ट्राई टू स्लीप बाय द साइड, राइट। अच्छा, डीकंजेस्टेंट्स कुछ हद तक यूज़ कर सकते हैं फॉर अ कपल ऑफ डेज। अगर ब्लॉकेज है ना तो नेजल डीकंजेस्टेंट्स यूज़ कर सकते हैं, सो दैट वो एयरवेज खुलें और स्नोरिंग से हमें निजात पहुँचे, राइट। अच्छा, देन वी कैन ऑलवेज रेज द हेड पार्ट, जैसे बेड को ही थोड़ा टिल्ट कर लें हेड वाले एरिया को, दैट कैन हेल्प अस इन जो रेस्पिरेशन है, ब्रीदिंग प्रॉपर हो सकती है उससे। और नींद का ना एक शेड्यूल बनाएं, एक प्रॉपर टाइम दें, 7 to 8 आवर्स साउंड स्लीप इज़ रिक्वायर्ड विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, वो ख्याल रखें। स्टिक टू अ स्लीप शेड्यूल वी कैन से। और अवॉइड करें अल्कोहल, हैवी अल्कोहल एट स्पेशली ड्यूरिंग नाइट टाइम, एंड ड्रग यूज़, स्मोकिंग अवॉइड करें। तो ये कुछ मेथड्स हैं वी कैन मैनेज एट आवर ओन एंड। बट ऑनेस्टली स्पीकिंग दोस्तों, वी आर ट्रूली ब्लेस्ड विद होम्योपैथी। एक रामबाण दवा बहुत महत्वपूर्ण, जिसके लिए आज का वीडियो तैयार किया है। द नेम ऑफ द मेडिसिन इज ओपियम। इट्स अ ब्यूटिफुल मेडिसिन, इट्स एन एक्सीलेंट मेडिसिन, स्पेशली जहाँ खर्राटे बहुत भयंकर हो रहे हैं, जहाँ बहुत हैवी स्नोरिंग रह रही है, देयर ओपियम इज अनडाउटेडली द रामबाण मेडिसिन। अच्छा, बिफोर टेकिंग ओपियम डू लुक इनटू द एसोसिएटेड सिम्टम्स। यहाँ याद रखें दोस्तों, जो ओपियम का पेशेंट रहेगा ना, उसकी इट विल बी ऑल उसकी जो भी कंप्लेंट्स हैं ना, दे विल बी कैरेक्टराइज्ड बाय अ सोपर, यानी कि उसके ना इतनी लिथार्जिक, सुस्ती और ड्राउजीनेस और बहुत ही डीप स्लीप, एक भयंकर स्लीप रहेगी उसको। नींद इतनी भयंकर जैसे कि ना अनकॉन्शियस पड़ा हुआ है, फेंटेड बंदा पड़ा हुआ है, बेहोशी की हालत में जैसे स्लीप है, उसको हम बोलते हैं अ ड्राउजी स्टूपर। दैट्स अ वेरी पेक्यूलर सिम्टम टू प्रिस्क्राइब ओपियम। और स्टर्टरस ब्रीदिंग रहती है, कई बार जागते समय भी जब ब्रीथ करता है ना बंदा, तो ऑब्स्ट्रक्शन है तब भी साउंड आती है, व्हेन इंस्पायरिंग और एक्सपायरिंग, ठीक है। अच्छा, चिल्ली कंडीशंस में उसको स्नोरिंग होएगी, ठंड के मौसम में बढ़ जाती है। और स्टर्टरस ब्रीदिंग इवन ड्यूरिंग स्लीप, बहुत ही नॉइजी सा साउंड वो जो स्नोरिंग का रहता है, सोते समय भी रहता है, ठीक है। एंड डीप स्नोरिंग, बहुत ही डीप, जो अंदर से आवाज़ आ रही है, बहुत गूढ़ी, बहुत भयंकर किस्म का वो खराटे ले रहा है, राइट। ऐसा पेशेंट ना जब सांस लेगा तो उसमें से ना रैटलिंग की आवाज़ आती है, चेस्ट में जैसे खड़कता है, म्यूकस जैसे खड़कता है वैसे, फॉर एग्जाम्पल दैट साउंड इज़ देयर। और रेस्पिरेशन का पेक्यूलियर पैटर्न रहता है, बहुत डिफ़िकल्ट रेस्पिरेशन है, बहुत डीप है, अनइक्वल है, इंटरमिटेंट है। दिस काइंड ऑफ रेस्पिरेशन इज फाउंड इन एन ओपियम पेशेंट। लेकिन याद रखें दोस्तों, द डोजेज पैटर्न, लेट अस कम टू फर्स्ट। जस्ट 4 ड्रॉप्स, केवल 4 बूंदें ओपियम 200 की, डायरेक्टली ऑन द टंग, या 1 चम्मच पानी में ले सकते हैं। इफ़ रिक्वायर्ड वी कैन रिपीट इट इन अ वीक्स टाइम, नहीं तो जस्ट 4 ड्रॉप्स विल डू द वंडर। और द वर्ड ऑफ कॉशन इज ऑलवेज देयर दोस्तों, सिंस ओपियम इज़ अ डीप एक्टिंग रेमेडी, अपनी डॉक्टर की सलाह लेके शुरू करें तो बेहतर रहेगा। बट दिस जस्ट फॉर योर इन्फॉर्मेशन, कि अगर ऐसा कुछ जूझ रहे हैं पेशेंट्स या दिक्कत रह रही है, द बेड पार्टनर इज़ वेरी अपसेट बिकॉज ऑफ स्नोरिंग, खराटों की वजह से बेचैनी है, परेशानी है, डू कम टू होम्योपैथी, दैट ट्रीट सेफली एंड श्योरली। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपकी स्नोरिंग को दूर करेगा, आपका खर्राटे ख़त्म करेगा। बने रहें गुरु नानक केयर्स के साथ दोस्तों फॉर मोर सच इन्फॉर्मेशनल वीडियोस। कोई डाउट है, कोई कमेंट है, यू कैन मेंशन इन द कमेंट सेक्शन, यू कैन व्हाट्सएप मी, आप मुझे मेल भी कर सकते हैं at gurunanakkayers@gmail.com। सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो। अपना ख्याल रखें, टेक केयर, गॉड ब्लेस।